કેટીવી વિશેષમાં આગળ વાત કરીએ સુરતના સેન્ટ્રલ ઝોનની જ્યાં બિન વધતા અને તંત્રની અવગણના ને લઈને આમ આદમી પાર્ટીના નેતા અહેમદ પઠાણની આગેવાનીમાં રહેશે પાલિકા સામે ઉગ્ર મોરચો કાઢ્યો હતો રોડ નહીં તો વેરો નહીં જેવા બેનરો સાથે લોકોએ તંત્ર સામે સખત વિરોધ નોંધાવ્યો હતો અહેમદ પઠાણે આરોપ મૂક્યો કે સેન્ટ્રલ ઝોનમાં તંત્ર દ્વારા સતત અન્યાય થતો રહ્યો છે રસ્તાઓની ખરાબ હાલત ગટરના પ્રશ્નો ગંદકીના ઢગ અને અનિયમિત ડોર ટુ ડોર સેવાઓને લઈને અનેકવાર ફરિયાદો કરી હોવા છતાં

में ऐसा है की कई वर्षों से लगभग तीस साल से भाजपा यहाँ पर शासन कर रही है इसका एम भी भाजपा का है कॉरपोरेट सबके सब भाजपा के, के हैं और धारा सब भी सांसद और सांसद भी जो है यहाँ पर भाजपा का ही है फिर भी सेंट्रल जोन का विस्तार ऐसा है यहाँ पर हर तरीके की समस्या है हर तरीके से प्रॉब्लम है अभी आप देखोगे यहाँ पर हर रोड के अंदर खड्ढे हैं ड्रेनेज लाइन में प्रॉब्लम है पानी भर रहा है हर जगह पे सेंट्रल जोन के अंदर सिर्फ तैतीस जगह पे लीकेज है जो छोटे बड़ी लीकेज है वहाँ पे भी प्रॉब्लम है और हर बार सेंट्रल जोन के नाम पर करोड़ों रुपये का जो बजट पास किया जाता है वो पैसे सब किसके खिस्से में जाते हैं और कौन उसको ख़त्म कर देता है जो जनता तक नहीं पहुंचता जनता के टैक्स का पैसा उन लोगों को नहीं मिलता है उसका बर्तन उनको नहीं मिलता है ये समस्या बहुत ज़्यादा है मजबूरन हम लोगों ने लाखों बार करोड़ों बार यहाँ तक ये कोई ऐसा दिन नहीं जाता जहाँ पर हम लोग फरियाद नहीं करें और रजुआत नहीं करें फिर भी हमारी कोई सुनवाई होती नहीं है इसलिए स्थानीय इस लोगों के साथ में आया गया और यहाँ पर जितने भी लोग स्थानीय लोग हैं उन लोगों की फरियाद कोई निकाल आता नहीं है और हर बार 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 फरियाद करने पर कोई उसका निकाल आता नहीं है क्या मांगे मांग हमारी ये है कि भाई जो पब्लिक अपना टैक्स का पैसा देती है वो पैसे का उनको वर्कर मिलना चाहिए ना कि भाजपा शासकों को भ्रष्टाचार करना चाहिए वो पैसे का जो पब्लिक का हक है उनको मिलना चाहिए वो बड़े बड़े भ्रष्टाचार करते हैं वो करें मगर क्योंकि उनके ब्लड के अंदर ही उनके डी के अंदर भ्रष्टाचार आ चुका है तो उससे बाज नहीं आएगा क्योंकि तो लोक सेवा का काम है जो पब्लिक का लोक सेवा का काम है जैसे रोड हो गया रास्ता हो गया गटर हो गया जिनकी बुनियादी जरूरत पीने का साफ पानी हो गया आज भी सेंट्रल जोन तो के अंदर ऐसे बहुत ही विस्तार यहाँ पर पीने का साफ पानी नहीं आता है जैसे कचरे की गाड़ियाँ अनमित है बार बार फरियाद करने के बाद में भी कोई निकाल आता नहीं है कोई भी धारा धोने के हिसाब से काम होता नहीं है और कांग्रेस कांग्रेसी कांग्रेस के लोग को छोड़ दो उनका तो नामो निशान ही नहीं है आम आदमी पार्टी इसके लिए बार बार लड़ रही है भाजपा से भी रजुवात करती उनके शासकों से रजुआत करती कमिश्नरों से रजुवात करती फिर भी कोई सुनवाई होती नहीं है બની ગઈ છે નાના નાના બાળકો જે મૃત્યુ પામે છે ખાડામાંથી માંથી ખાડી પૂરતી આખો સુરત પરેશાન છે કરોડો રૂપિયા ની પ્રી મોનસુન યોજના ની અંદર એ કરોડો રૂપિયા ખવાઈ જાય છે અને પ્રજા આજે તમારા કંટાળી ગઈ છે